अस्सलाम वालेकुम। मेरा तमाम जानवर रखने वाले दोस्तों से एक सवाल है कि जानवरों के अंदर खोती बांधी होती है, ये किस लिए बांधी होती है। मुझसे किसी ने सवाल पूछा है कि ये किस मकसद के लिए लोगों ने बांधी होती है, इसका मुझे बताओ। मुझे इसका जवाब नहीं आता था। मैंने कहा दोस्तों से पूछ लेते हैं, तो आप लोगों ने कमेंट में लाजमी बताना है कि ये क्यों रखते हैं आप लोग। आज की वीडियो में आप लोगों को खूबसूरत बैल, बकरे और भैंसें दिखाते हैं। तो वो वीडियो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ छोटी सी, जिसमें जानवरों के अंदर खोती बांधी हुई है।